हेलो जी, वेलकम बैक टू मेन अदर व्लॉग। आज हम लोग जा रहे हैं हाइकिंग पे टू ड्रैगन माउंटेन्स पर। और काफ़ी दिन हो गए थे हाइकिंग पे नहीं गए थे, तो सोचा आज वीकेंड था। अभी शाम के हो रहे हैं, ऑलमोस्ट 5 हो रहे हैं, तो अभी चलते हैं टू ड्रैगन माउंटेन्स पर। Okay, and I come with my brother, next brother. Kill me. Okay, kill me, okay? I think you just succeeded. No, I cannot kill you. I can't kill you. Honest? Yeah, I know. तो अभी हमारी यहाँ से हाइकिंग जो है ना स्टार्ट होगी, और एंड तक इसी तरह सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। One interesting zombie. Yeah, I know. At the mountain. Yeah. Oh. यार बहुत थक गए हैं अभी से ही। अभी ऑलमोस्ट 30 मिनट की हाइकिंग रहती है और अभी से बुरी हालत हो गई है। पूछा मैंने कुछ। या रेडी गो।是这样。哎呀，你之前那边有那个有点像龙喷水。操，哪个是那个水？好像是这个。哇。这是。Yeah. He should refuse you. Why? Because he too old. Too old? Yeah. नहीं, हम लोग ऑलमोस्ट एंड पर पहुंच चुके हैं। यहाँ पे सामने ये ड्रैगन्स बनाए हुए हैं इन्होंने, इस वजह से इन पहाड़ों को टू ड्रैगन माउंटेन्स कहते हैं ये लोग। और यहाँ से हमारी यूनिवर्सिटी का व्यू भी नज़र आएगा, और मज़े की जगह है ये वैसे। ओके या से ये हमारी यूनिवर्सिटी है, ये हमारे सामने मेन बिल्डिंग है, और इसके साथ ही लाइब्रेरी है यहाँ पे नीचे, और यहाँ पे ये सारे टीचिंग बिल्डिंग्स हैं। पीछे हमारे डोम्स हैं, और यहाँ पे ये सारी पूरा सिटी नज़र आ रहा है ऑलमोस्ट। I also take exercise in badminton court. But you just badminton. Oh. Can you teach me this language? I think like that. Yeah. हाँ यार, इधर एक और यूनिवर्सिटी है, ये रेड कलर की यूनिवर्सिटी नज़र आ रही है, शांसी यूनिवर्सिटी है। और ये नीचे जो सारा एरिया है ये आर्मी के अंडर में आता है, और यहाँ पे सामने सुरंगें हैं। ये सामने वाली, ये जब इधर कोई जंग हुई थी आई थिंक सो, मुझे याद नहीं आ रही अभी, तो उस टाइम ये सुरंगें यूज़ की गई थी, और अभी तक इनको बंद नहीं किया गया। और ये नीचे इस आर्मी वाले एरिया में जाने की पब्लिक वो बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, और फॉरेनर्स को तो बिल्कुल अलाउ नहीं है, और चाइनीज़ भी नहीं जाते, उनको भी अलाउ नहीं है। A few moments later. माउंटेन्स पे ऊपर पहुंच गए हैं, और ये बहुत प्यारी जगह है। यहाँ से ये सूरज भी नज़र आ रहा है, और पीछे ये दोस्त भी आ रहे हैं। आगे भी काफ़ी सारे चाइनीज़ लड़के आए हुए हैं, लोग घूमने फिरने के लिए। अभी छुट्टियाँ ख़त्म हुई हैं तो स्टूडेंट्स वापस आए हैं, और आप लोगों को व्यू दिखाते हैं। बहुत प्यारा व्यू है। ये जो टू ड्रैगन माउंटेन्स नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे जो है इसके पीछे आर्मी कैंप है, और यहाँ से नीचे जो फैन रिवर है, बहुत पुराना फैन रिवर है यहाँ पे। एक चीज़ बहुत अच्छी मिली है हमें, वो ये है कि यहाँ पे जहाँ पे भी जाओ कैमरे वगैरह सब हर जगह लगे होते हैं। हर जगह पे कैमरा लगा हुआ है, कहीं पे भी। अब यहाँ पे पहाड़ों पे भी उन्होंने कैमरे लगाए हुए हैं, और यहाँ पे भी उन्होंने कैमरे लगाए हुए हैं। हर जगह पे कैमरे वगैरह सब कुछ लगाया होता है उन्होंने।
यार अभी हम लोग नीचे उतर रहे हैं, अभी वापस जा रहे हैं हम लोग डोम, क्योंकि सूरज गुरूब होने वाला है और रात हो जाएगी और जाते हैं। वैसे थक भी बहुत गए हैं अभी हम लोग, ऑलमोस्ट आधा घंटा लगेगा हमें नीचे यहाँ से जाते हुए। Up mountain is easy and download is hard. यहाँ से नीचे उतरना बहुत मुश्किल है क्योंकि एकदम से उतराई है और अगर पाँव स्लिप हो गया तो कोई बच्चा नहीं है, क्या होगा फिर। यार ये बहुत डेंजरस जगह है यार, पे उतरने में बहुत डिफ़िकल्टी हो रही है और बहुत मुश्किल हो रही है।下山了，下山了。Go go go！ 这条道我就没记得我走过。我也是，我觉得我也没走过这条道。这什么道啊？他妈这里出去到你妈那一道门外边，你知道吧？这我真的就没记得走过这。在那儿，我靠。Chinese temple। Yeah。यार ये जो है ना, ये टेंपल हैं लोगों के, इनके चाइनीज़ के जो कुछ लोग हैं जो बिलीव करते हैं बुद्ध मत जो होते हैं ना, बुद्ध मत जो है इनका उस पर यकीन करते हैं और कुछ लोग तो बिल्कुल यकीन ही नहीं करते। और यहाँ पे ये लोग, यही इनके टेंपल्स हैं, कुछ यहाँ पे हैं और कुछ सिटी में भी हैं, लेकिन इस गांव के लिए यहाँ पे बनाए गए हैं और कुछ लोग जो इन पर यकीन रखते हैं वो लोग आते हैं। What the fuck हुआ? लेट्स गो। यार ये वही टेंपल्स हैं, यहाँ से नीचे रास्ता तो है लेकिन इन्होंने बंद किया हुआ है, इस साइड से रास्ता, दूसरी साइड से रास्ता इन्होंने बनाया हुआ है। और ये ट्रेन का ट्रैक है, लेकिन ये ट्रेन कभी कभार जाती है इधर से, बस आर्मी के लिए जाती है, जो उनका सामान वगैरह होता है यहाँ से लेके जाते हैं, लेकिन अक्सर बंद होती है ये ट्रेन पटरी। और ये आर्मी वालों के लिए ही यूज़ होती है, पब्लिक के लिए यूज़ नहीं होती ये ट्रेन। हेलो।那腿软，我也是，发抖了都。上山没关系，下山腿软。我他妈他去跪了一下午了，ये हमारी बिल्डिंग है जहाँ पे हम रहते हैं।